8 से 10 ले लूँगा लौंग और 10-15 ले लूँगा काली मिर्च। तो अच्छी तरह से लौंग और काली मिर्च भुन गई है। इसके बाद में इसको खुल्लड़ में बारीक बारीक कूट लूँगा। काली मिर्च और लौंग को बिल्कुल बारीक पीस लिया। आधा कप लूँगा पानी, 50 ग्राम डाल दूँगा गुड़, ऊपर से अदरक ग्रेट कर दूँगा मैं। अगर आपको सर्दी जुकाम हो रहा है, सर्दियों के मौसम में अक्सर ये वायरल हो जाता है, तो आप ये वाला काढ़ा एक बार घर पे रात को सोते समय जरूर ट्राई करें। मैं बनाने वाला हूँ सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही जोरदार काढ़ा। वीडियो के लास्ट तक बने रहें। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। काली मिर्च और लौंग बारीक पिसी हुई और ऊपर से घिस दूंगा जायफल, सिर्फ 2-2 चम्मच। बच्चे भी पी सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं, सबके लिए अलाउ है। अब मैं कर दूंगा गैस बंद। अब इसको ठंडा करेंगे, थोड़ा कुनकुना, सब 2-2 चम्मच घटाघट पी लेंगे। हमारा काढ़ा बनके हो गया रेडी। ये आप रात को बनाकर जरूर पिएं। सर्दी जुकाम में आपको पूरा आराम पहुंचाएगा।